स्वर्गीय पिताजी, हम आपका चरणों में आके खड़े हैं प्रभु। परमेश्वर, आपका प्रेम और कृपा के लिए हम धन्यवाद है प्रभु। इस अंतिम दिन में बहुत सारा दुष्टात्मा का बीच में परमेश्वर आपका झुंड को रखा है। आपका महिमा होने दे परमेश्वर। आज सवेरे भी हम एक शानदार मैसेज को सुना और आनंद किया प्रभु, क्योंकि आपका दुल्हन का जो भाग है इस अंतिम दिन में ये महान है प्रभु। और आपने हमको ये ऐसी तोहफा दिया, ये सबसे बड़ा तोहफा है, सबसे बड़ा गिफ्ट है हमारे लिए आपने दिया प्रभु, वो जो है आपका दास का संदेश। प्रभु, हम हमारा जीवन में कभी भी सोचा नहीं था, हम एक समय में सोचे थे हम नाश होएगा, हमारा जीवन व्यर्थ है, मगर आपने हमको बचा दिया प्रभु। धन्यवाद है प्रभु, अभी भी आपका दास यहां पर खड़ा है। परमेश्वर, लोगों को और भी सच्चा मालूम होना, मैं धन्यवाद कहते हैं ऐसी चर्चस आपने खड़ा किया अंतिम दिन में, ऐसी लोगों को भी आपको आपने जमा कर दिया प्रभु। मैंने इस समय पर याद करते हैं भाई मुन्ना और उनका खलिशिया, वो भाई लोग भी हमारा साथ आपका भोजन में भाग लेता है प्रभु, और भाई प्रफुल्ल, भाई ज्वाला, भाई जीवन, भाई सिस्टर मंजू, भाई जसवंत सिंह, और चेन्नई में भाई जयवीरन और भाई जोशुआ, भाई आशीर्वाद, सबको आपके हाथ में सौंप देते हैं। और आंध्र में भाई डेनियल रामभद्रपुरम, भाई मोसेस और शेखर, प्रभु हमारा ये छोटा जुन को भी आपके हाथ में सौंप देते हैं। ये छोटी सी दुआ यीशु मसीह के नाम से सुन और कबूल कर, आमीन। जैसा हम लोग खड़ा है, खोलिए सेंट लूक चौथा अध्याय, पहला दूसरा थिम्मोथी चौथा अध्याय हम लोग थोड़ा पढ़ेंगे। आई चार्ज दी देयरफोर बिफोर गॉड एंड द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट, हु शैल जज द क्विक एंड द डेड एट हिज अपीयरिंग एंड हिज किंगडम, प्रीच द वर्ड, बी इंस्टेंट इन सीजन आउट ऑफ सीजन, रिप्रो, रिब्यूक, एग्जॉर्ट विथ ऑल लॉन्ग सफरिंग एंड डॉक्ट्रिन, फॉर द टाइम विल कम व्हेन दे विल नॉट एंड्योर साउंड डॉक्ट्रिन, बट आफ्टर देयर ओन लस्ट शैल दे हीप टू देमसेल्फ टीचर्स हैविंग इचिंग ईयर्स, एंड दे शैल टर्न अवे देयर ईयर्स फ्रॉम द ट्रूथ एंड शैल बी टर्न्ड अनटू द फेबल्स, बट वॉच दाउ इन ऑल थिंग्स, endure afflictions, do the work of an evangelist, make full proof of thy ministry. All right. And Saint Luke fourth chapter 14th verse onwards. And Jesus returned in the power of the Spirit into Galilee, and there went out fame of him through all the region round about, and he taught in their synagogues
being glorified of all. And he came to Nazareth, where he had been brought up, and as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day and stood up for to read. And there was delivered unto him the book of the prophet Isaiah. And when he had opened the book, he found the place where it was written, "The Spirit of the Lord is upon me, because he hath anointed me to preach the gospel to the poor. He hath sent me to heal the brokenhearted, to preach deliverance to the captives, and recovering of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised, to preach the acceptable year of the Lord." Oh yes. And we will read, hum log padhenge, second Timothy, 4th chapter, 5th verse onwards. "But watch thou in all things, endure," मैंने आप लोग कहता है 10 से लेकर, "For Demas hath forsaken me, having loved this present world, and is departed unto Thessalonica, Crescens to Galatia, Titus unto Dalmatia. Only Luke is with me. Take Mark and bring him with thee, for he is profitable to me for the ministry. And Tychicus have I sent Ephesus." Oh yes. "The cloak that I left at Trosa with the Carpus, when thou comest, bring with thee, and the books, but especially the parchments. Alexander the coppersmith did me much evil. The Lord reward him according to his work, of whom be thou ware also. For he hath greatly withstood our words. At my first answer, no man stood with me, but all men forsook me. I pray God that it may not be laid to their charge. Notwithstanding, the Lord stood with me and strengthened me, that by me the preaching might be fully known, and that all the Gentiles might hear that I was delivered out of the mouth of the lion. And the Lord shall deliver me from every evil work, and will preserve me unto his heavenly kingdom, to whom be glory forever and ever. Amen." परमेश्वर इस वचन को आशीष करे। आप लोग बैठ सकते हैं। मैं परमेश्वर को धन्यवाद कहना चाहता हूं, और मेरा प्यारा भाई और बहनों, हम शानदार समय में जी रहे। हमारा समय, परमेश्वर ने हमको ये समय दिया ताकि मैं और आप सोचना चाहिए, प्रभु हमारे लिए कितना प्रेम को दिखाया। ओह यस, और ये प्रेम हम भूल नहीं सकते। और मैंने ज्यादा समय नहीं लूंगा, हो सकता है एक बहुत शॉर्ट मैसेज, मगर ये मैसेज हमको परमेश्वर से मिला है, और ये मैसेज को भाई ब्रैनम प्रचार किया, और इसका नाम है प्रेजेंट स्टेज ऑफ माय मिनिस्ट्री। प्रेजेंट स्टेज ऑफ माय मिनिस्ट्री, ये उन्होंने सितंबर 8, 1962 में प्रचार किया। सितंबर 8, 1962, प्रेजेंट स्टेज ऑफ माय मिनिस्ट्री। ओह यस, भाई ब्रैनम का कौन सा भी मैसेज भाई ब्रैनम प्रचार करता है, उसका टाइटल में, उसका जो शीर्षक में, बहुत बड़ा रेवलेशन। और परमेश्वर का नबी है वो, जो भी उन्होंने बात करता है उनमें, उसमें रेवलेशन है, प्रकाशन है, और मेरे को और आपको देखने का चीज है उसमें। प्रभु का नाम को धन्यवाद है। अगर भाई ब्रैनम बोलता है हाँ, प्रेजेंट स्टेज ऑफ माय मिनिस्ट्री, मेरा इस समय का सेवक का है। ओ यस, वो कौन सा स्टेज में,
मेरा प्यारा भाई बहनों, ये मैसेज में मेरे को मालूम नहीं, बहुत लोग इस मैसेज को पढ़ेगा और कौन सा एंगल में लेके जाते हमको, मगर मैंने, मेरा कोशिश नहीं है, मैं पवित्र आत्मा का सहायत और पवित्र आत्मा का जो भी हमारा साथ खड़ा है उसके अनुसार मैंने इस मैसेज को प्रचार करना चाहता हूं, क्योंकि बाइबल का ये मैसेज और जो स्क्रिप्चर मैंने अभी पढ़ा है वो सब मेरा प्यारा भाई बहन बाइब्रम पढ़ा था और उसी को मैंने पढ़ा और आप लोगों को ये बात मालूम होना चाहिए। वॉयस बाइब्रम बोलते हैं मेरा प्रेजेंट स्टेज ऑफ माय मिनिस्ट्री। मैं कहना चाहता हूं इधर बाइब्रम सेकेंड थिमोथी और चार को पढ़ा और आखिर में हम देखता है कि डीमस का बारे में बात कर रहे हैं। डीमस और डीमस के लिए वो कहता है डीमस ये अभी का दुनिया को प्यार किया और मेरे को छोड़ा, वो अभी का दुनिया का पास गया। मेरा प्यार भर बहुत जबरदस्त है, बहुत लोग उसके लिए अलग अलग अर्थ को दिया वैसे, मगर हम आज सही में देखेंगे। और पौलुस कैसा थिमोथियस को कहता है और यीशु मसीह कैसा फैल आगमन में वो स्क्रिप्चर को पढ़ा मगर उसको बंद करके उन्होंने बैठा, क्योंकि बाकी भागों को नहीं पढ़ा क्योंकि वो उसका दूसरा आगमन है। वॉयस वो दूसरा आगमन को पढ़ने का उसको जरूरत नहीं है, इसलिए वो बैठा। और इधर हम लोग को देखता है भाई ब्रैनम, मैंने आज कहना चाहता हूं भाई ब्रैनम का जो सेवकाई और उन्होंने कहता है मेरा अभी का समय का जो सेवकाई। मेरा प्यारा भाई और बहनों, भाई ब्रैनम का सेवकाई भी, ब्रदर पौलुस का सेवकाई भी आखिरी में एक ही जैसा है। वॉयस इसलिए वो डीमस को लेकर आया और इसका सारा मैसेज में डीमस के बारे में बहुत कुछ बताया। और आप और मैं सोचेंगे क्यों वो डीमस को लेकर आके बता रहा है और उनका बारे में हाईलाइट करके बता दिया वॉयस, और ये क्या बात है हम लोग को बहुत देखने का। वॉयस मैं इसलिए इसको सबटाइटल भी रखना चाहता हूं डीमस अंडर द मैसेज ऑफ विलियम ब्रैनम। डीमस विलियम ब्रैनम का मैसेज का नीचे खड़ा है डीमस वॉयस, और हम लोग के लिए ये बहुत बड़ा लेसन है। ऑलराइट मेरा प्यारा भाई और बहनों, भाई ब्रैनम इधर जबरदस्त बातों को कहता है क्योंकि ये मामूली मैसेज नहीं है, मैं और आप सोचने का जैसा मैसेज है। बहुत चर्चस आज है, बहुत चर्चस आज पृथ्वी में भाई ब्रैनम का मैसेज को लेते हुए खड़ा है और टेप्स और किताब सब जगह में जा रहा है। बात अच्छा है, सब एक दूसरे को कोटेशन भेजता है वैस अलग अलग व्हाट्सएप में सब मैसेंजर में, मगर मेरा एक कहने का बात है ये मैसेज बहुत सीरियस में लेना चाहिए। मैं और आप बहुत सीरियस, और भाई ब्रैनम ये मैसेज को बोला, ये मैंने कहना चाहता हूं ये एक तरीका का भविष्यवाणी है, प्रोफेसी, क्योंकि भाई ब्रैनम का एक आखिरी, भाई ब्रैनम का मिनिस्ट्री का एक आखिरी स्टेज है, लास्ट स्टेज, और इसलिए वो बोला माय प्रेजेंट स्टेज ऑफ द मिनिस्ट्री। उनका मिनिस्ट्री का प्रेजेंट बोलेगा तो एक फाइनल, ये अभी होने वाला, प्रेजेंट बोलेगा तो हम उस समय के अभी का हम देखने का, ये अभी का जो स्टेज है कहां पर आके खड़ा है। इधर मेरा चीज भी हम देख सकता है वो, इस बाकी लोग भी देख सकता है, मगर ये बात सच है, मैं उन्हीं का मैसेज से मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं। अभी इधर देखिए, समय आया दो श्लोक, और इस जगह का लोग और बाहर का लोग, ये टेप जाएगा उन लोगों के पास और वो अलग हो
होने का समय आएगा, ये अलग होना चाहिए। वयस मेरे को मालूम नहीं है कितना दूर हम इस अंतिम दिन में है। वयस और मेरा अंत होने का समय आ गया, भाई ब्रानम कहते हैं एंड ऑफ माई रोड। आई डोंट नो, मेरे को मालूम नहीं है, दैट इज अप टू गॉड, ये परमेश्वर का ऊपर है। हाँ, मेरे को मालूम नहीं कल क्या है, मेरे को मालूम नहीं कल क्या हो जाएगा, मगर मेरे को एक बात मालूम है, मेरा विश्वास, वो मेरा विश्वास खड़ा है। भाई ब्रदर, मेरा विश्वास किधर है मेरे को मालूम है, वेयर माई फेथ बिल्ट ऑन दैट। वो यस, अभी मैं सोच रहा हूं डीमस, भाई ब्रदर कहता है डीमस सचमुच में उनको छोड़ा नहीं, पॉल को, पॉल के बारे में इधर देखो एंड स्टार्टअप, और उनको छोड़ के, पॉल को छोड़ के रात का क्लब और दारू का धंधा ये सब शुरू नहीं किया, वो सब डीमस नहीं शुरू किया, क्योंकि डीमस एक आत्मा से भरा हुआ व्यक्ति था। देखो, और उन्होंने, डीमस ने एक पौलुस के लिए महान सहायक था, और आप चरित्र में देखो, और डीमस एक शानदार प्रचारक, प्रचारक भी था, वयस अच्छा सोसाइटी का आदमी था और बहुत बड़ा सीखा हुआ मनुष्य था और एक शानदार एक व्यक्ति था। वयस क्यों वो पौल को छोड़ दिया, फर्सेक बोलेंगे तो क्यों वो पौल को छोड़ दिया, वही जो बात है। वयस क्या उनको पौल को छोड़ने के जैसा कर दिया। वयस मैंने वो ये नहीं विश्वास करता है, ये नाइट क्लब और दारू का धंधा उधर सब गया करके। वयस मगर मैंने विश्वास करता है पौलुस को परमेश्वर ने अलग कर दिया, और अभी मैं सोच रहे डीमस के बारे में। आमेन। पौलुस को परमेश्वर ने डीमस से अलग कर दिया। ओ यस, बट आई बिलीव इट वॉज गॉड सेपरेटिंग पौल। ओ यस, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड। मेरा प्यारा भाई बहन, क्यों भाई ब्रैनम अभी बोला मेरा अंत, मेरा समय का रोड, रास्ता खत्म हो गया, मैं कल भी जा सकता है, और मेरा टेक्स, मेरा मैसेज, मेरा संदेश बहुत जगह पर जाएगा, और मेरे को मालूम नहीं कल क्या होने वाला है, मगर मैंने मेरा जीवन में विश्वास को बांध लिया, विश्वास से खड़ा हो गया। ओ यस, अनकोट, इसका मतलब भाई ब्रैनम को मालूम था वो जाने वाला है, और भाई ब्रैनम को यह भी मालूम है ओ यस डीमस इसका मैसेज में बहुत हो जाएगा। डीमस लोग, डीमस मेरा फिर हम देखेंगे अभी, और डीमस को परमेश्वर, पौल को डीमस से अलग कर दिया। ओ यस, और ये भी बोलता है, ये भी भाई ब्रैनम कहता है डीमस एक पवित्रात्मा से भरा हुआ व्यक्ति था और अच्छा प्रचारक था। ओ यस, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड। ओ यस, हाँ, अभी भाई ब्रैनम बोलते हैं डीमस के बारे में सोचो, और मैंने डीमस के बारे में सोच लिया। क्या सोचा? हाँ, क्यों डीमस ऐसी व्यक्ति को छोड़ा? वो यस, क्योंकि वो गरीब एक प्रचारक था पौल के बारे में। वो यस, और उन्होंने अन्य जात में एक बेदारी को डाला पौलुस। ऑलराइट, नो वन कुड से, कोई भी बोल नहीं सकता है वो यस वो प्रॉफिट से भी बढ़कर है पौलुस, क्योंकि वो अपोस्टल था और महान व्यक्ति था। वो यस, अन्य जात के लिए, हाँ, डीमस उनके साथ रह सकता था और संगति कर सकता था। वो यस, क्योंकि वो पौल का ऊपर एक पवित्रात्मा को देखा। ऑलराइट, उनका ऊपर। वो यस, और क्यों वो उनको छोड़ दिया ऐसी जबरदस्त मसीह का सेवक को? हाँ, क्या आप पौलुस को देखते हो? और पौलुस क्या बोलता है? लविंग दिस प्रेजेंट वर्ल्ड, इस समय का, इस दुनिया को प्रेम किया डीमस।
वॉयस। इसका मतलब डीमस दुनिया में गया करके नहीं है। भाई ब्रैनम बोलता है आई डोंट थिंक वो ऐसा किया, आई थिंक ही गॉट ए रॉन्ग ओपिनियन ऑफ पॉल, वो पॉल के बारे में गलत सोचता। माय गॉड, बहुत जबरदस्त रूप से देखी। ओह यस, मैंने ये कोटेशन को अभी पढ़ा, मगर मैं एक बोलना चाहता हूं, आज ये पिक्चर हमारा सामने आता है। ओह यस, उनका हृदय में डीमस पौलुस के बारे में गलत सोच रहा था। डीमस दुनिया में जाके बैकस्लाइड नहीं हो गया, वो दुनिया में जाके गिरा नहीं। जबरदस्त एक मनुष्य था, जबरदस्त एक प्रचारक था, वॉयस और बहुत प्रभाव को देने वाला एक प्रचारक था। वो डीमस था, उनको मालूम था पौलुस के ऊपर पवित्र आत्मा है, सब कुछ उसको मालूम है। मगर पौलुस एक गरीब प्रचारक है, मगर मेरा प्यारा भाई पवित्र आत्मा उसके ऊपर जबरदस्त रूप में था। क्यों आज हम लोग ये पिक्चर हमारा सामने, क्यों भाई ब्रैनम डीमस के बारे में इधर कहते हैं? मेरा प्यारा भाई, आज डीमस जो है वो इस डीमस का समान का लोग है, डीमस का समान का सेवक है, पृथ्वी में है। वो यस वो लोग का सोच, वो लोग अच्छे अच्छा लोग है। डीमस भी अच्छा था, भाई ब्रैनम बोलता है जबरदस्त व्यक्ति था। डीमस ऐसा फालतू आदमी नहीं था, जबरदस्त व्यक्ति था, मैसेज को जानकारी, वो वचन को जानता, सब कुछ जानता था। मगर डीमस का सोच पौलुस के बारे में अलग था। वो यस रॉन्ग ओपिनियन, भाई ब्रैनम बोलता है रॉन्ग ओपिनियन ऑफ पौल, पौल के बारे में गलत ओपिनियन था उसका। वो यस यही जो बात है, यही जो चीज है। अभी पौल जो है एक जबरदस्त शानदार एक प्रचारक था, पवित्रात्मा से भरा हुआ था। वो यस और इधर मैंने कहना चाहता हूं, भाई ब्रैनम से लेकर भाई ब्रैनम का संदेश में सचमुच में खड़ा हुआ लोग पौलुस के समान है। वो यस भाई ब्रैनम का मतलब वही है। भाई ब्रैनम बोलते हैं मेरा समय हो गया, अभी ये टेप्स बहुत जगह पर जाएगा। मगर वो डीमस को लेके बात कर रहा है इधर भाई ब्रैनम। भाई ब्रैनम जबरदस्त है, पवित्र आत्मा से भरा हुआ, होली गोस्ट फील्ड एक प्रॉफिट था। भाई ब्रैनम को मालूम है ये डीमस और पौलुस का बीच में क्या हो गया। वॉयस और भाई ब्रैनम कहता है पौलुस को डीमस से अलग किया, प्रभु आज मेरे को और आपको एक बड़ा बड़ा मिनिस्ट्री से, बड़ा बड़ा सेवकाई से, पैसा से भरा हुआ सेवकाई से अलग कर दिया परमेश्वर। वॉयस बड़ा बड़ा करोड़ों पति लोग भाई ब्रैनम का मैसेज को, वो अच्छा लोग है, वो लोग दारू नहीं पीता है, वो लोग सिगरेट नहीं पीता है ना, वो लोग क्लब में नहीं जाते हैं, अच्छा जीवन जी रहे हैं। डीमस भी अच्छा व्यक्ति था, हाँ अच्छा मनुष्य था। वॉयस मगर मेरा प्यारा भाई बहन, डीमस का जो ओपिनियन, डीमस का जो सोच पौलुस के बारे में गलत था। ये चीज आज हम लोग देख सकता है, इतना सारा मिनिस्ट्री, इतना सारा सेवक लोग, मैंने कहना चाहता हूं वो लोग डीमस के समान है। वॉयस वो लोग सच्चा विश्वासी, सच्चा बिलीवर को वो लोग गलत समझता है। वॉयस वही बात भाई ब्रैनम इधर कहता है। वॉयस पौल भी, भाई ब्रैनम का मिनिस्ट्री भी और ब्रैनम का मिनिस्ट्री भी एक ही जैसा है। कैन यू से आमेन? पौल, ब्रदर ब्रैनम और ब्रैनम, क्योंकि तीनों भी पौलुस, भाई ब्रैनम और ब्राइड दुल्हन, तीनों भी वचन के साथ खड़ा रहने वाला है। वॉयस और तीनों भी पवित्र आत्मा से भरा हुआ लोग। वॉयस मगर डीमस एक मिनिस्ट्री है, डीमस बोलेगा तो इधर एक व्यक्ति नहीं है, डीमस एक सेवकाई का अनुसार है, जो आज हम देखते हैं जो पैसा का पीछे भागने वाला। वॉयस मनी, वॉयस ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड। पौलुस बराबर बोला लविंग दिस प्रेजेंट वर्ल्ड, बोलेगा तो बुराई हादत नहीं है, व्यभिचार ना दारू नहीं है, पैसा। वॉयस वो सोच रहा था पौलुस के बारे में, क्यों इनका मिनिस्ट्री में कोई भी नहीं है, क्यों इनका मिनिस्ट्री गरीब गरीब होते आता है। वॉयस वो देख रहा था उसका मिनिस्ट्री को, वॉच कर रहा था डीमस। आप लोग आगे में देखो,
वॉयस इधर भाई ब्रैनम कहता है डीमस एक अमीर फैमिली से आया, एक बहुत अमीर आदमी है, वॉयस बहुत पैसा है और जैसा भाई ब्रैनम बोलते जैसा अमेरिका में बोलता है If you haven't got three Cadillacs, अब तीन Cadillac गाड़ी नहीं है। मेरा प्यारा भाई बहन, आज मिनिस्ट्री क्या सोचता है? आपके पास कितना गाड़ी है, आपके पास कितना कांग्रेगेशन? देखो आपको मालूम है, कोई भी पूछेगा तो पहला पूछता है आपके चर्च में कितना मेंबर है। ओएस कितना मेंबर है? वो लोग को चाहिए 500। ओएस आप लोग को मालूम है ऐसे लोगों का फेलोशिप वो लोग करता है, जिधर कितना वो मिनिस्टर का वैल्यू देखता है, मिनिस्टर के पास कितना गाड़ी है, मिनिस्टर के पास कितना दौलत है, मिनिस्टर का सेवक के पास क्या क्या है, कितना जगह पर उनका चर्चस है, कितना टाइट और ऑफरिंग उनके पास आता है, ये सब वो लोग गिनती करता है। ऐसे तो लोग अच्छा है, कोई भी दुनिया के साथ वो लोग का ये नहीं। देखो आज यही चीज, आज ये प्रेजेंट स्टेज ऑफ विलियम ब्रैनम का सेवकाई, विलियम ब्रैनम का मिनिस्ट्री का अभी का जो स्थिति है मेरा फ्रेंड, यस ये सच कहना चाहता हूं। वो लोग रैप्चर के लिए ना टोकन के लिए ना पवित्रात्मा के बपतिस्मा के लिए वो लोग का मकसद नहीं है, वो लोग का सोच उसके पास नहीं है, वो लोग का सोच सेवक कितना पैसा में भरा है और सेवक के पास कितना पैसे का ताकत है और पैसे में वो लोग गिनती करता है। ये धीमस का जमाना है, वो धीमस का स्टेज है फ्रेंड। वैस मगर इसलिए पौलुस बोला धीमस मेरे को छोड़ दिया, परमेश्वर ने उसको धीमस से अलग बना दिया। वैस ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड। वैस वो ये सब कुछ है और वो लोग का आज कहना चाहता हूं, वो लोग गरीब वैस वो लोग पौलुस का समान का सेवक है। मैं कहना चाहता हूं पौलुस का समान का सेवक है जो है ब्राइड का है, दुल्हन का है, क्योंकि पौलुस को सब लोग छोड़ दिया वैसे आज दुल्हन को भी सब लोग छोड़ दिया। प्रेज बी द नेम ऑफ द लॉर्ड। वैस क्यों पौलुस को? पौलुस कोई किसी का तारीफ को नहीं देता, कोई उसका पीछे आके मारने के नहीं, वो खड़क था, वो वचन के लिए खड़ा हुआ बंदा था, जैसा भाई ब्रैनम जैसा ब्राइड भी। ओ यस ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड। और भाई ब्रैनम कहते हैं पौलुस अन्य जाति में बेदारी को डाल दिया, आत्मा से भरा हुआ मनुष्य था और उसका जैसा सेवक है प्रॉफिट से भी बढ़कर था, अपोस्टल था वो। ओ यस जबरदस्त। मगर धीमस उसके बारे में गलत सोच रहा था, रॉन्ग ओपिनियन। फ्रेंड आज यही स्थिति विलियम ब्रैनम का मैसेज में रहने वाले कभी यही स्थिति है। वो लोग बड़े बड़े मिनिस्टर को लेके आते अपने चर्च को, यस वो लोग को चाहिए अमेरिकन रिटर्न, यूएसए रिटर्न, और यूएस का डॉलर कितना लेकर आया, यस और प्लस वो भी नहीं है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से फ्यूचर लोगों को बुलाता है और वो सब वो लोग का स्टाइल है, वो सब धीमस का समान, वचन नहीं चाहिए वो लोग को, नालायक लोग है मेरा प्यारा भाई बहनों, शर्म लगता है, बड़ा बड़ा बात करता है, बड़ा बड़ा कोटेशन भेजता है, माई गॉड ये सब वो लोग का एक्टिविटीज है और ये सब धीमस का एक्टिविटीज है। धीमस वही कर रहा था, धीमस को चाहिए पौलुस का मिनिस्ट्री में बहुत पैसा प्रवाह होकर जैसा आने का, और धीमस पौलुस को पैसे में गिन रहा था। मैं कहना चाहता हूं वो देख रहा था कब ये अमीर बनेगा, कब इनके पास पैसा आएगा, कब इनके पास बड़ा बड़ा गाड़ी मोटर सब आ जाएगा, यही धीमस देख रहा था। यही आज भी धीमस का वो चीज वही है। आप क्या सोचते हो मनुष्य जाएगा वो स्पिरिट रहता है अभी भी? यस ये लोगो मेरा फेरा बेर भी क्या सोच रहे हो? ऐसा चर्चस आज भी है, आज भी है। वो लोग के लिए गाड़ी चाहिए, गाड़ी चेंज करेगा, बड़ा बड़ा मुंह में बात करता है, हम रैप्चर में आप रैप्चर में क्या जाते हो, गाड़ी से गाड़ी चेंज करते हो, अच्छा अच्छा मोटर गाड़ी चाहिए, आपका आपका बंगला का जैसा माल को छोड़ के आने को आपको नहीं होता है, बाय गॉड और टोकन के बारे में, उसके बारे में,
और आपका आपका पास एक घड़ी फंसा रख लेगा, उसको देखता नहीं है, आप आपका ही पेट को भराता है, आपका परिवार, आपका वाइफ, माय गॉड, है क्या आप भीमस के समान है? मगर परमेश्वर को धन्यवाद है, परमेश्वर ऐसी पौलुस को दीमस से अलग बना दिया, क्योंकि दीमस का सोच पौलुस के बारे में गलत था। हाँ, वो लोग का डायलॉग में कहता हूं, हाँ इवन वो लोग का पास्टर भी वैसे बोलता है, हाँ वो हमारे चर्च में बिलीवर है, उसके पास करोड़ों का पैसा है, करोड़ों रुपया, मेरा पैर तेरा करोड़ों और तू नरक में जाओ, दस से तलौड़, एक करोड़ों का बात नहीं, क्या बिलीवर का एक स्टाइल है, उनके पास करोड़ों रुपया है, उनके पास करोड़ों का धंधा है, वो किसको चाहिए उसको देता है, वैसे वचन नहीं है वो लोग के पास। हाँ हाथी हाथी और भेड़ के जैसे अपना शरीर को बढ़ा दिया। हा माय गॉड, ए दीमस, कोई भी शक नहीं है मेरा फ्रेंड, दीमस का समान का मिनिस्ट्री है फ्रेंड, वैसे ये बाइबल हम प्रचार कर रहे हैं। हा ऑल राइट, दीमस क्या देख रहा था? पौलुस का सेवकाई का जो विफल फेलियर को देख रहा था, क्योंकि दीमस का सक्सेस क्या है मैं आज बताता हूं। दीमस मिनिस्ट्री को कैसा सक्सेस बोलेगा? मिनिस्ट्री में जितना पैसा आता है, जितना मेंबर्स आते हैं, वो लोग क्या है, ब्रदर आपके चर्च में कितना मेंबर्स है? मेरा प्यारा भाई बहनों, कितना मेंबर्स भरने से खचरा खचरा भरने का जैसा है, वैसे आप घर में खचरा कैसा कैसा स्टॉक करके रखते हो, ऐसा ये मेंबर्स लोग है। वैसे हमारा मकसद वो मेंबर को बढ़ाना नहीं, मेंबर को बढ़ाना नहीं, हमारा मकसद वर्ण के साथ खड़ा रहना, वचन के साथ बने रहना, वयस ठोकन के लिए तैयार होना, माय गॉड, वयस बराबर मैसेज को भाई ब्रैनम प्रचार किया। हा आप लोग बोलते हो भाई ब्रैनम के पढ़ो, आपके पास ये किताब रहेगा तो, और समझो क्या ब्रदर ब्रैनम क्या बोलना चाहता है। ब्रदर ब्रैनम सही बोलते हैं, जबरदस्त प्रचारक है ब्रदर ब्रैनम, प्रॉफिट है, उसको मालूम है आपका अभी के समय का आपका स्पिरिट को भाई ब्रैनम पकड़ लिया, इसलिए वो बोला ये टेम सब जाता है और दीमस के बारे में वो निकाल दिया, क्योंकि उनको मालूम था दीमस कैसा था, ऐसा तू भी है। हाँ, चार चार पांच पांच गाड़ी को जमा करके घर में रखा है, हाँ एक दूसरे को एक से एक चेंज करते हो, अमेरिका के साथ अमेरिका का प्रचारक लोगों को बुलाते हो और डॉलर को लेते हो और इधर से रुपीस को एक्सचेंज करते हो, क्या तुम लोगों का बिजनेस है फ्रेंड? हाँ, गरीब प्रचारक गरीब चर्चस के पास ये लोग जाता भी नहीं है, क्योंकि ये लोग का गलत सोच है वो लोग के बारे में, मगर मैं सच्चा कहता हूं वैसे गरीब प्रचारक गरीब चर्च गरीब सब कुछ गरीब है, वो लोग सच्चा बिलीवर्स है, सच्चा विश्वासी लोग है, वो लोग वचन के लिए गरीब बना दिया, वो लोग क्रिस्ट के लिए अपना आप को कर, क्योंकि भाई पॉल बोलता है मैं नंगा भी हो, हाँ प्रभु के लिए मैं नंगा भी होएगा तो चलता है, हाँ मेरे खाने को हो नहीं हो वो प्रभु के लिए खड़ा रहेगा, अगर मरो अगर जियो मैं प्रभु के लिए जिएगा, पॉल उसका जो विश्वास है वो यस, ऐसा आज ब्रेड का भी विश्वास सेम है, वैसा भाई ब्रैनम का भी विश्वास सेम है, वो यस। हाँ ये सब मेरे भाई ब्रैनम के समय में भी दीमस लोग था, कौन था ये सब? ये एलन और रॉबर्ट, हाँ बिली ग्रैम, क्या वो लोग दारू पीता था? क्या वो लोग उधर इधर जाते थे? नो, वो लोग पूरा ब्रैनम के साथ आके खड़ा हो गया, मगर तभी ब्रैनम के पास वर्ड आ गया, ओपनिंग ऑफ द सील्स में मोरा खुलासा होने से वचन आ गया और भाई ब्रैनम वचन के साथ खड़ा हो गया, ये लोग सब उसको छोड़ के गया, परमेश्वर ने उसको अलग बना दिया। वैसे कभी उसके पास मिराकल साइंस एंड वंडर्स जबरदस्त हो रहा था, जबरदस्त शानदार वो डिस्प्ले को देख पवित्र आत्मा का सब लोग अपना बगल को दे दिया, अच्छा पैसा उसका मिनिस्ट्री में आने को शुरू हो गया, यस, मगर ये सब लोग दीमस के समान है भाई ब्रैनम के समय में, वैस इसीलिए मेरा प्यारा भाई बहनों आज ब्रेड के साथ भी वही हो रहा है, ये बड़े बड़े मिनिस्टर लोग बड़ा बड़ा सेवक लोग वो लोग का डायलॉग क्या है मैं बताता है, हाँ कल भी मैं बहुत लोगों को पानी का बपतिस्मा दिया यीशु मसीह के नाम से, क्या फायदा है यीशु मसीह के नाम से बपतिस्मा देने से? क्या वो रैप्चर में आएगा? नो, रैप्चर आने का आइटम अलग है, रैप्चर पानी का बपतिस्मा से कोई भी रैप्चर में नहीं आएगा, वैसे पानी का बपतिस्मा रैप्चर के लिए एक रास्ता नहीं है, वैसे रैप्चर के लिए सही रास्ता जो है बपतिस्मा ऑफ द होली गोस्ट, बॉर्न अगेन, नया जन्म को पाने का, माय गॉड, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड। ये सब मेरा फैला बहुत बेरू नौटंकी का बिजनेस है,
इसलिए ये मेरा प्यारा भाई बहनों, थीमस पौलुस का मिनिस्ट्री का जो फेलियर को देखा, क्या फेलियर है? उसके पास पैसा नहीं आता है, हा फेम नहीं है, ऑल राइट, मगर पौलुस के पास एक जबरदस्त सेवक आया था, ऑल राइट। इधर देखो, ओएस पौलुस परमेश्वर के साथ, उसको जबरदस्त रेवलेशन मिला, कैन यू से आमेन? पौलुस के पास जबरदस्त रेवलेशन है, ओएस भाई ब्रैनम कहता है शानदार रेवलेशन, ओएस पीटर जेम्स जॉन परमेश्वर को मांस के द्वारा शरीर के द्वारा प्रकटित हुआ होने का देखा, मगर पौलुस ऐसा नहीं है, पौलुस दमस्कस में परमेश्वर को खुद देखा, ओएस परमेश्वर उनके साथ खुद बात किया, और इन सारा पीटर जेम्स और जॉन सबसे बढ़िया रेवलेशन को पौलुस पाया, ओएस पौलुस उसी में खड़ा हो गया। आज ब्राइड का भी स्थिति वही है, सबसे ज्यादा ये सब भाई ब्रैनम के द्वारा, जो भाई ब्रैनम के समय में जितना लोग खड़े थे, जितना सेवक लोग, ओएस, और उनसे भी ज्यादा ब्राइड आज रेवलेशन को पाया है। मालूम है परमेश्वर ब्राइड के साथ व्यवहार करता है, वह जबरदस्त प्रकाशन, और उसके पास शानदार प्रकाशन था, ओएस, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड, माय गॉड, सबसे बढ़िया सेवकाई, वह सबसे बढ़िया सेवकाई, पिलर ऑफ फायर के द्वारा प्रभु ने उनके साथ बात किया, ओएस, और उसको कमीशन दे दिया, ओएस, साइंस एंड वंडर्स, चिन्ह और चमत्कार हो गया, और इसलिए वो क्या होता है, हाँ, सब भाई लोग से ये ज्यादा ये करते करके परमेश्वर ने क्या किया, ओएस, वो क्या बोलते हैं, मेरा शरीर में सातान ने एक खांडक को डाल दिया, क्योंकि उनको कंट्रोल में रखने के लिए, ताकि वो रेवलेशन को लेके ज्यादा खुदी नहीं मारने का, ओएस, ये फॉल उसका मिनिस्ट्री था। ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड, अभी दिवस को देखो भाई ब्रैनम क्या बोलता है, ये बहुत अच्छा मैसेज है, ओएस, जबरदस्त मैसेज है, परमेश्वर ने मेरे को ये समझ को दे दिया, प्रभु को मैं धन्यवाद कहना चाहता हूं, मैं इसको पढ़ते रहे, मेरे को मेरा सामने वो पिक्चर को डाल दिया, ये आज का दिन का जो सेवकाई चलता है, ओएस, ये लोग क्या सोचते हैं, हम रैप्चर में जाएगा, कैसे तुम रैप्चर में जाएगा, जैसा पौलुस को दिमस से परमेश्वर अलग बना दिया, आज ब्राइड को भी परमेश्वर अलग बना दिया, ओएस, क्योंकि दिमस का जैसा लोग, मेरा प्यारा भाई बहनों, वो लोग मैसेज खेले नहीं है, वो लोग वचन खेले नहीं है, ओएस, वो लोग पैसा के लिए, वो लोग आपका जो मिनिस्ट्री में कितना पैसा आता है, कितना दान और दशांश आता है, उसको देखता है वो लोग, उसी से वो लोग मापता है, मगर परमेश्वर के नाम को धन्यवाद है, ओएस, अभी देखो दिमस ऐसा व्यक्ति है, बहुत बड़ा स्टैंडर्ड का है, ओएस, ये लोग बहुत स्टैंडर्ड का है। अच्छा इब्राहिम क्या बोलते हैं, आपको मालूम है, यू नो, कभी भी आत्मा दुनिया को छोड़ के नहीं जाता है, हाँ अभी भी है वो, भाई इब्राहिम कहता है दिमस तो गया, मगर दिमस का जो आत्मा अभी भी इस मैसेज का पास है, कैन यू से आमेन? जैसा जूडस का आत्मा, जैसा केन का आत्मा, वैसा दिमस कभी, ओएस, हाँ, पैसा परमेश्वर नहीं हो सकता है, माय गॉड, आपको मालूम है, आज विलियम ब्रैनम का मिनिस्ट्री में इतना फास्टर लोग आते, वो बाइबल पकड़ के पुलपिट पे खड़ा रहता है, वो लोग का माइंड में पैसा वचन नहीं है, पैसा, ओएस, वो लोग को मालूम है, इजी, बहुत इजी रूप से, सुलभ रूप से पैसा कमाने का रास्ता है फास्टर बनने का, ओएस, कुछ भी कमाई नहीं है, हाँ, और वो लोग पैसा लूटते लूटते रहते हैं, मेरा प्यारा भाई बहन, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड, ओएस, ये आज का स्थिति है, हाँ, वो लोग को मेरा प्यारा भाई बहन, वो लोग क्या रैप्चर में जाएंगे, वो लोग रैप्चर नहीं है, आपको मालूम है, ये लोग का देखिए, ये लोग अच्छा लोग है, ये लोग को विलियम ब्रैनम के मैसेज के ऊपर प्रेम है, सब कुछ है, मगर ज्यादा प्रेम जो है पैसा के ऊपर, वो लोग को पैसा चाहिए, ओएस,
हाँ बाइबल में क्या बोलता है, देयर ओनली वन गॉड, बट पीपल थिंक, हाँ हाँ लोग सोचते हैं वोएस डीमस एक जबरदस्त व्यक्ति था, बहुत स्टैंडर्ड का वे व्यक्ति है वोएस, मगर इधर बाइबल क्या बोलते हैं, यू नो द स्पिरिट डोंट लीव द वर्ल्ड, दुनिया को वो आत्मा छोड़ के नहीं जाता है, मनुष्य तो गया मगर वो आत्मा दुनिया में है। अभी ये मैसेज का लोगों के साथ जुड़ा हुआ है वोएस, ये बड़ा बड़ा मिनिस्ट्री, पैसा कमाने वाला वोएस, बहुत टॉप स्टैंडर्ड, वो लोग के घर में गरीब नहीं जा सकते, गरीब नहीं रह सकते, बड़े बड़े लोग स्टैंडर्ड का लोग वोएस, गरीब पास्टर जाएगा तो 5 मिनट बात करते छोड़ देते हैं, डीमस वोएस, लोग क्या सोचते हैं, आपके पास बड़ा सेवक आई है, आपके पास वो है, बड़ा बड़ा चीज है, हाँ स्कूल है, सब कुछ है वोएस, मगर परमेश्वर व्यक्तिगत रूप से व्यवहार करता है, और कभी भी ऐसा बड़ा बड़ा चीजों से वो हमको चलाता नहीं। ऑल राइट, पॉल के पास देखो, पॉल के पास एक कोट था वोएस, इसलिए वो थिमोती को कह, थिमोती एक अच्छा विश्वासी है वोएस, थिमोती एक अच्छा विश्वासी है पॉल का मिनिस्ट्री में, जैसे आज हम लोग थिमोती है भाई ब्रैनम का मिनिस्ट्री में, हम लोग थिमोती लोग है, थिमोती है वोएस, कैसा हम बिलीव कर सकते हैं भाई ब्रैनम का सेवकाई के नीचे हम लोग थिमोती लोग है, थिमोती वोएस, जैसा पौलुस उसको टीचिंग कर दिया, शिक्षा दिया, वैसा भाई ब्रैनम भी हमको शिक्षा देता है वोएस, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड वोएस। और क्या बोला पौल थिमोती को, मेरा एक ही कोट है उसको लेकर आओ, हाँ इतना समय तक वो प्रचार किया, हाँ 10 और हजारों से हजारों, मगर बड़ा बड़ा मिराकल चिन्ह और चमत्कार किया वोएस, आखिरी में उसके पास एक ही कोट बचा था वाह। और डीमस क्या बोलते हैं, देखो इतना बड़ा सेवक, इतना बड़ा प्रॉफेट, इतना बड़ा अपोस्टल, आखिरी में उनका सूट देखो एक ही बचा है, वही है उनका मिनिस्ट्री का जो रिजल्ट, माय गॉड वोएस, गलत सोच रहा था, हो सकता है ये लोग के पास कोई भी मनुष्य नहीं है, कोई भी व्यक्ति नहीं है, आखिरी में दीवार और चेयर भी है, हो सकता है आखिरी में पौल थिमोती को खाली, थिमोती आखिरी में पौल थिमोती का जैसा वोएस ओबीडियंट एक आज्ञाकारी को पकड़ लिया और उनको बोला मेरा एक ही खोट को लेकर आओ, थिमोती पौलुस का कोई भी चीजों को देखे नहीं, थिमोती पौलुस का वोएस मिनिस्ट्री का पावरफुल सेवकाई को देखा और होली गोस्ट को देखा, डीमस का जैसा पैसा को नहीं देखा। वैसे दो तरीका का क्लास का लोग है, एक तो है थिमोती, एक जो है डीमस। वैसे डीमस पौलुस का मिनिस्ट्री का ये फेलियर को देख रहा था, विफुल को देख रहा था, क्या कैसे भी, क्योंकि उनका उनका मुताबिक पौलुस अच्छा पैसा ना मांगता था, बड़ा सेवक है, इतना शानदार है, जनताइल्स अन्य जात को सुसमाचार को दे दिया और बेदारी को डाला और एक सिटी में जाके बार्नब और पौलुस उसको उल्टा पलटा कर दिया, आखिरी में क्या इनके पास एक खोट बचा है, वैसा सोच रहा था, हाँ वैसा डीमस सोच रहा था, ऐसा सोचने वाला डीमस आज भी है वोएस, वो लोग हमारे पास नहीं आता है क्योंकि वो लोग क्या बोलते हैं, एक दो तीन लोगों को ये लोग रखा है और चाहे बहुत बड़ा बिल्डिंग है मगर कोई भी लोग नहीं है, माय गॉड हमारा मकसद लोगों का नहीं है, मेंबरशिप बढ़ाने का हमारा मकसद नहीं है, जैसा पौलुस कभी नहीं था, जैसा ब्रैनम कभी नहीं था, वैसा ब्रेड कभी नहीं है वोएस, पौलुस भी मेंबरशिप के लिए नहीं सेवकाई भी था, ब्रैनम भी मेंबरशिप को नहीं देखता था वोएस, और ब्रेड भी नहीं देखेगा, और ब्रेड थिमोती का समान है क्योंकि थिमोती को पौलुस ने अच्छा टीचिंग कर दिया वोएस,
Blessed be the name of the Lord. मगर दीमस का अलग चीज है. Oh yes, दीमस पौलुस का मिनिस्ट्री को अलग तरीका भी देख रहा था. Oh yes, आज मेरा प्यारा ये सब दीमस लोगों का समय है. मेरा प्यारा भाई बहनों, इतना सब चर्चेस को आप देखते हो, वो विलियम ब्रैनम का मैसेज के लिए खड़ा हुआ लोग नहीं है, दीमस का समान का लोग है. मैं आज कहता हूं ये दस से तो लॉर्ड है, ये दीमस का समान भाई ब्रैनम ने बोला. ऑलराइट, देखो इधर. ओ यस, दीमस ने पौलुस को देखा और एक इतना बड़ा मिनिस्ट्री होते हुए भी एक गरीब आदमी है. हाँ, एक सूट को उन्होंने रखा और उसको तिमोथी को बोला उसको लेके आने के लिए, वन कोट, एक ही कोट, क्योंकि पौल ऐसे उदाहरण को रखा था. ओ यस, क्या ये पिक्चर हमारा बहुमूल्य प्रॉफिट भाई ब्रैनम का नहीं है? भाई ब्रैनम का भी है, ब्राइड का भी वैसा होना चाहिए. ओ यस, माय गॉड. ऑल राइट, हाँ, क्यों इतना सारा पैसा, इतना सारा चीज आज लोगों के पास? देखो क्या बोलते हैं, देन व्हाई डज रिचेस एंड लॉट्स ऑफ मनी एंड थिंग्स मीन सो मच टू द पीपल टुडे? भाई ब्रैनम, क्यों लोगों को इतना सारा पैसा, इतना सारा धन और दौलत चाहिए? क्यों मिनिस्टर को चाहिए? क्यों मिनिस्टर का बच्चे लोग? क्यों मिनिस्टर का वाइफ लोग? क्यों सब मिनिस्टर का बड़े बड़े लोग? मेरा फेरा मेरे और चर्च में कोई मिलेनियर है, करोड़पति है, वो भी उसको सपोर्ट करता है? माय गॉड, दीमस है वो, दीमस. ये सब दीमस का समय है और परमेश्वर ने दीमस से पौलुस को जैसा अलग बनाया वैसे, और तिमोथी का जैसा एक व्यक्ति बहुत आत्मा से भरा हुआ, एक तिमोथी का जैसा ओबीडियंट आज्ञाकारी बनने वाला एक सोल को वैसे पौलुस का नीचे खड़ा था, वैसे आज तिमोथी का जैसा लोग पौलुस का मिनिस्ट्री में खड़ा है. यस, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड. तीन चीज है, पौलुस, ब्रैनम एंड द ब्राइड. यस, पौलुस भी, यस मेरा प्यारा भाई, और ब्राइड भी, और भाई ब्रैनम भी. ऑल राइट, यस, दीमस पौल के पास प्रचार कर रहा था. हाँ, और उन्होंने देखा. नाउ वी फाइंड आउट पौल, दीमस प्रीचिंग विद पौल. दीमस ने पौल के साथ प्रचार भी कर रहा था. यस, और देखा पौलुस ने एक लंगड़ा आदमी उधर खड़ा था और बोला, मैंने विश्वास कर, मैंने पहचान लिया, तेरा विश्वास तेरे को चंगाई किया, और तू उठो और जाओ, और यीशु मसीह तेरे को चंगाई किया. ये सब कुछ दीमस ने देखा. यस, और वो देखते हुए भी उन्होंने लीव्स हिज फ्रेंड थियोफिलस सिक. यस, he had seen him heal the sick and yet he leaves his friend Theophilus sick. Yes, uska dost tab tha Paul ka, Theophilus, wo bhi bimar tha, usko Paul usne choda, usko dekhte hue unhone galat socha. Yes, kya iska matlab? क्योंकि चिन्ह और चमत्कार और अच्छा तरीके से उसका सेवक के साथ जुड़ा दीमस, सब कुछ कर दिया और सोच रहा था बहुत पैसा भी पौलुस का मिनिस्ट्री में आने वाला है. यस, रोज वो सोच रहा था, वो उसको देखने को मिला, सब लोग छोड़ के आता है. आखिरी में थियोफिलस का जैसा एक बीमारी को भी पौलुस छोड़ के आया. अरे ये क्या बात है? यस, वो सोचा पौलुस का सेवकाई खत्म हो गया. यस, पौलुस ने अब पौलुस का सेवकाई कहा, नो माय डियर फ्रेंड, पौलुस का सेवकाई बराबर था, जबरदस्त सेवकाई. विलियम ब्रैनम का सेवकाई जबरदस्त था, वैसे ब्राइड का सेवकाई भी जबरदस्त है. यस, मगर ये दीमस का सोच है. यस, वही जो है दीमस का सोच. यस, अगर उनके पास चंगाई का दान है, क्यों वो चंगाई नहीं किया? यस, ऑल राइट, हाँ, इसलिए मेरा कोट को लेकर आओ. यस, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड. ऑल राइट, और
डीमस क्या किया भाई ब्रदर इधर क्या बोलते हैं डीमस लविंग दिस प्रेजेंट वर्ल्ड हाँ डीमस इस दुनिया को प्रेम कर रहा था पॉपुलैरिटी ऑफ मैन लोगों का पॉपुलैरिटी हाँ हाँ बहुत ऊंचा होना वैसे वही डीमस को सोचता वैसे उनको चाहिए मेरे को रेवरेंट बोलो वैसे मेरे को बहुत अच्छा नाम से बहुत लोग मेरे को तारीफ करो मेरे को स्टेज में बुला के प्रचार के लिए जगह दे सब लोग मेरे साथ अच्छे अच्छे लोग बड़े बड़े मिनिस्टर लोग वोएस इधर उधर का जितना 500 कांग्रीगेशन 1000 वो जो जमा हुआ लोगों का पास्टर ये सब मेरे पास आना चाहिए हमारा नाम होना चाहिए माय गॉड ये सब डीमस का प्रोग्राम है डीमस उसी को देखता है मोटर गाड़ी बंगला बंगलो मोटर गाड़ी वोएस मैसेज नहीं चाहिए मगर वो लोग क्या है प्रचार सब करता है आत्मा से भरा हुआ लोग भाई ब्रैनम बोला स्पिरिट फिल्ड मैन आत्मा से भरा हुआ मनुष्य और पौलुस के साथ वो यस प्रचार भी कर रहा था एक समय में वो यस हाँ डीमस चाहता था हेलो डॉक्टर डीमस भाई ब्रैनम बोलता है हाँ वोस डीमस सब उसी बातों में है आपको मालूम है हाँ डीमस का वही स्टाइल है लोग उसको बहुत ये करना चाहिए पसंद करना चाहिए वो यस हाँ वो लोग किधर भी जाके लोगों को जमा करेगा और वो लोगों को चाहिए लोग जमा होना अपना चर्च में वो यस वो लोग मैसेज को सुनने दो नहीं सुनने दो वो लोग को मैसेज समझने दो नहीं समझने दो आपको मालूम है दो तरीके में लोग आता है चर्च में एक चर्च से मदद लेने के लिए हाँ अगर चर्च में ऐसा पैसा वाला डीमस का जैसा लोग है वो लोग उसका पैसा खींचने के लिए आके भर्ती होता है और ये डीमस भी क्या करते हैं वो लोग रहने के लिए करके पैसा बहुत मदद करता है शादी कराता है और सब कुछ कराता है फ्रेंड वो लोग का स्टेज उधर तक है वो लोग आगे नहीं जाता है वैसे क्योंकि वो लोग को वही चाहिए वो लोग का मकसद पूरा हो गया और उनका मकसद पूरा होने के लिए डीमस का जैसा लोग भी है चर्च में वचन नहीं चाहिए मैसेज नहीं चाहिए टोकन नहीं चाहिए नया जन्म नहीं चाहिए वयस मगर पैसा चाहिए हा पैसा चाहिए बराबर भाई ब्रैनम बोला इधर वयस ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड ना पौल ना ब्रैनम ना ब्राइड तीनों भी उस प्रोग्राम में नहीं है वो सब डीमस का प्रोग्राम है माय गॉड वयस डीमस अगर आपको पैसा अगर सेवक को पैसा से प्रभु अगर उसका जीवन प्रभु कैसे भी उसको देगा वोएस प्रभु कैसे भी देगा प्रभु अपना सेवक को रस्ते का बाजू में फेंकेगा नहीं प्रभु अपना सेवक को बराबर देखता है अपना सेवक को क्या चाहिए प्रभु को मालूम है मगर इतना सारा दुनिया में ये सब सेवकाई को आप देखो क्या एक एक मेरा फैरा फैरा सेवकाई को देखो गंदा बदबू आता है वो लोग के बारे में वयस वो लोग का मुंह में क्या है मालूम है भाई ब्रैनम का कोटेशन क्या कोटेशन है आपको रेवलेशन का मतलब है कोटेशन का नहीं है कोटेशन किधर भी मिलता है वयस आपको मालूम है सातान कोटेशन को लेकर आता है मगर हेवन रेवलेशन को लेकर आता है वयस कितना सातान उधर भी 40 दिन का जो परम प्रभु ने 40 दिन तक उपवास में था और उपवास के बाद वो आने के समय में सातान कोटेशन को लेकर आया मगर परमेश्वर रेवलेशन के साथ खड़ा था उधर यस सर यस रेवलेशन के साथ वैसे आपका कितना भी कोटेशन हो रेवलेशन बहुत जबरदस्त है वैसे वो रेवलेशन ही आपको कोटेशन देगा माय गॉड यस वैस क्या भी मस्त बोलता है इधर ऐसा मनुष्य के साथ मेरा कोई भी संबंध नहीं है वयस वो नीचा क्लास का एक व्यक्ति है आपको मालूम है आज ब्रेड को ये लोग एक नीचा क्लास का जैसा वो लोग फेलोशिप के लिए नहीं आते क्योंकि वो लोगों को बड़ा बड़ा एयर कंडीशन का चर्च चाहिए आहा और पास्टर के पास कितना गाड़ी है कितना पैसा बैंक में है कितना बार अमेरिका यूएसए जाके आया कितना अमेरिका का प्रचारक को लेकर इंडिया आया इंडिया का प्रचारक अमेरिका जा रहे यही देख रहे हैं क्या ये डीमस का ये मिनिस्ट्री बराबर डीमस अभी भी है क्योंकि वो आत्मा अभी भी है भाई ब्रैनम बोलता है मैं कहना चाहता हूं ये भाई ब्रैनम के मैसेज को आप पढ़ रहे हो और चर्च में चर्च चलाते हो आपको मालूम नहीं आप लोग डीमस है करके आप लोग बिल्कुल डीमस है क्योंकि आपका ये सब प्रोग्राम है आप लोग का आप पुलपिट में आने के समय में आपका माइंड में पैसा चलता है
क्योंकि आप कांग्रेगेशन में देखते हो, कांग्रेगेशन में देखते प्रचार करते हो, उधर कोई भी अमीर करोड़पति बैठेगा उनको वो, उनको करेक्शन के हिसाब बात नहीं, उनको देख के थोड़ा डर के बात करते हो, क्योंकि आपको मालूम है अगर जोर से बात करेगा वो आपको पैसा देने का बंद करेगा, आपका टाइट कम करेगा और चर्च बदलेगा। हाँ ना, नहीं तो आपको चर्च से बाहर डालेगा, आपको वो डर है और डर होने से आप ऐसा धीमस लोगों को सपोर्ट करते हो, वैसे क्योंकि आप खुद धीमस बनने को देख देते, ये सच्ची बात है। वैसे कितना धीमस चाहिए आपको? कितना लोग चर्च में बैठते हुए ये गरीब पास्टर को देख के क्या बोलते हैं, ये लो कास्ट है, कोई भी हाई फाई लोग आएगा तो अपना घर में बिठाता है, पास्टर के घर में नहीं बिठाता है, अपना घर में एयर कंडीशन कमरा में डाल के वो लोग देखते हैं। और पास्टर, अरे वो पास्टर को हम फॉल्ट है, हम उसको पैसा देता है, हमारा पैसा में वो, मगर वो पास्टर भी वैसे, वो पास्टर भी उसको भी शर्म नहीं है, ऐसी फेमस लोगों के बीच में वो बैठता है। पर उसको कैसा परमेश्वर ने अलग किया, वैस आपको क्यों नहीं अलग करता है? क्योंकि आपके पास परमेश्वर नहीं है, वैस आप ऐसा दीमस का पैसे के लिए वो चर्च में सेवकाई करते हो। यस सर, सही बोलता हूं मैं, आपको ठोकर की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप ठोकर को खाए हो, ठोकर ठोकर को खाते हुए ठोकर को खोए हो आप। यस माय गॉड, ठोकर और ठोकर, एक तो आपको ठोकर चाहिए, ठोकर को छोड़ दो। यस, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड। Can you say amen? Oh yes. हाँ, क्या बोलता है? हाँ, ऐसा पौलुस के साथ मेरा कोई भी संबंध नहीं है, बड़ा बड़ा लोगों के साथ वो लोग जाएगा। All right. देखो इधर भाई ब्रैनम क्या क्या बोलते, हाउ I think of that, मैंने कैसा सोचेगा, how a servant that will stand true to the word, एक सेवक वचन के लिए कैसा सच्चाई में खड़े, sooner or later, देखो और लोग उसको छोड़ देगा। थोड़ा भी थोड़ा मिनट में हम लोग देखेगा, वह तब परमेश्वर का सेवक वचन के लिए सच्चाई में खड़े रहते हैं, सब लोग उसको छोड़ता है। कैन यू से आमेन? माय गॉड, सही बोला, सब परमेश्वर का सेवक वचन के लिए खड़ा रहता है, सब लोग उसको छोड़, इस हकीकत का बात है। टेस्ट करके देखो आप अगर आपका चर्च में आप एक पास्टर हो, टेस्ट करो, क्योंकि आपका पीछे हड्डी नहीं है, बिना हड्डी का व्यक्ति आप तो सबको मलाई मलाई डालने का आपको खुशी है, सबका चर्च में सबको मलाई डालते हो। यस, आपका चर्च में गरीब लोग क्यों आता है? क्योंकि अमीर लोग है, इसलिए गरीब लोग आते हैं, क्योंकि मदद मिलता है। यस, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड। ये अमीर लोगों का काम क्या है मैं बताता हूं, वो लोग पैसा देके लोगों को जमा करते हैं, क्योंकि वो लोग को एक मन में है, हमारा पैसा ऐसा देने से हमको आशीष मिलते। नो यस, वो केन का सर्विस है, केन भी ऐसा ही किया, केन का भी सर्विस है, मगर हेबेल का सर्विस ऐसा नहीं है। हेबेल रेवलेशन को फाके अपना वेदी के पास खड़ा था, हाँ तुम्हारा जैसा नहीं है, पैसा को लेके बांट के अपना वेदी के पास। और प्रभु किसके साथ बात किया? हेबेल के साथ बात किया, वैसे हेबेल का रेवलेशन को पसंद किया, तेरा सोशल सर्विस को पसंद नहीं किया। माय गॉड, वैस कैन यू से एमेन? वैस इधर देखो, यस बाइबल में देखो, चरित्र में देखो, कब उनका नाम कम हो गया, कब वो वचन के साथ सच्चाई में खड़ा हो गया, सारा धर्म का जो लोग उसको उन लोगों को छोड़ दिया। यस, जनसी से लेकर रेवलेशन तक आप देखो, सब लोग ऐसा किया, नैसिया पिता लोग सब लोग, हर एक सच्चा सेवक वो वचन के साथ खड़ा हो गया, उनको एक्लेसियल थिंग बोलेगा तो चर्च का जो क्या बोलता है यूनिटी इकोनॉमिकल चर्च, बाकी चर्चस बाकी धार्मिक लोग छोड़ देता है। वो यस, उसमें पौल एक है, आज पौल के जगह में ब्राइड खड़ा है। वो यस, पौल के जगह में ब्रैनम खड़ा था, वो जगह पर आज ब्राइड खड़ा है, सच्चा ब्राइड, क्योंकि सच्चा ब्राइड शाउट एंड द वॉइस के साथ खड़ी है।
यस, ललकार और आवाज का साथ खड़ी है, ओ यस, ऑल राइट, कैन यू से आमेन? मैं ज्यादा समय नहीं लेता हूं, ओ यस, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड, ऑल राइट। इधर देखो, शानदार मैसेज है, ब्लेस्ड बी द नेम ऑफ द लॉर्ड। वैसे हम लोग अभी छठवां वर्ष में आ गया, 18th, ऑल राइट, एंड आई एम गोइंग टू कंटिन्यू। वैस भाई ब्रैनम बोलते हैं, आई एम गोइंग टू कंटिन्यू टू स्टे ट्रू टू द वर्ड। मैंने वचन के लिए सच्चाई में खड़ा रहता हूं, अंटिल ही फिनिश्ड, वो मेरे को खत्म करने के तक। दैट इज वेयर द मिनिस्ट्री इज टूडे, वहां पर मिनिस्ट्री होना चाहिए। वैस किधर होना चाहिए? वैस आखिरी में वचन के साथ खड़ा रहना, वैस डीमंस का साथ नहीं, ना पैसा का साथ नहीं, वचन के साथ, वैस। हाँ, मैंने सोच रहा है, और भाई ब्रैनम बोलता है, लेट अस बो आवर हेड, अनकोट। मेरा प्यारा भाई और बहनों, ये जबरदस्त बात है, वैस परमेश्वर के नाम को धन्यवाद है। और आखिरी में मेरा प्यारा भाई बहनों, मैं कहना चाहता हूं, ये दीमस का जो सेवकाई, दीमस वैस टोकन के लिए नहीं है वो, मगर ब्राइड वर्ड के लिए है। भाई ब्रैनम ने बोला, मेरा खत्म होने के तक मैं वचन के साथ खड़ा रहेगा। वो अभी का क्योंकि आखिरी का आखिरी का भाई ब्रैनम, ये सब लोग उसको छोड़ दिया, बड़े बड़े इवेंजलिस्ट। में ब्रैनम के ही आपको पिक्चर को आपके सामने लेकर आता हूं, एलन, ओरल रॉबर्ट, बिली ग्रैम और सब लोग भाई ब्रैनम के साथ मिनिस्ट्री में था। आखिरी में सब लोग छोड़ दिया, क्योंकि वो सब धीमस लोग है, वो लोग सब मोटर गाड़ी, कैडिलॉक और बड़ा बड़ा फेम के लिए, नाम के लिए वो लोग खड़े थे, मगर भाई ब्रैनम आखिरी में जो वर्ड उसके पास आया उसी के साथ खड़ा हो गया। जो वर्ड उनको उनका मिनिस्ट्री में उसको मुकुट पा, ब्रदर पॉलस क्या बोला आखिरी में, मैं मेरा मुकुट के लिए दौड़ रहा है, वयस वयस, और उनका खत्म होने के लिए वो देख रहा था, वयस। वाह, अच्छे अच्छे लोग अपना गर्दन को देखे, हम लोग देख सकते हैं फॉक्सस बुक ऑफ मार्टिडम, अपना गर्दन को दे दिया, वयस। वो लोग कभी भी दुनिया में कौन सा भी नाम और कौन सा भी प्रभाव के लिए वो लोग नहीं था, वो लोग आखिरी में अपना गर्दन को दे दिया, सिंह का गुफा के अंदर वो लोग को फेंका दिया और वहां पर वो लोग मर गए, वयस। ऐसा भाई ब्रैनम भी आखिरी में, मेरा प्यारा भाई बहनों, परमेश्वर के नाम को धन्यवाद है, आखिरी में अब आखिरी तक वचन के साथ खड़ा हो गया और सब लोग उसको छोड़ दिया, परमेश्वर के नाम को धन्यवाद है। आज ब्राइड भी वही जगह पर प्रेजेंट, वैसी जगह पर उसी स्टेज में ब्राइड होना चाहिए, उसी स्टेज में ब्राइड होना चाहिए। कोई डीमस के साथ लेना देना नहीं, दिवस अपना बिजनेस में जाएगा, दिवस करोड़पति है। और वो लोग का पास्टर लोग क्या बोलता है, हाँ, वो लोग का पास्टर लोग क्या बोलते हैं, मैं अभी बताता है, वो उसके पास करोड़ों है, उसके पास मिलियन रुपीस है, माय गॉड, मिलियन एंड करोड़ को लेके नरक में जाओ, बस सेथ लॉर्ड। हम मिलियन का और करोड़ का वो मामला में नहीं है, हम लोग वचन का मामला में है, वचन का बिजनेस में है, वर्ड ऑफ गॉड, वैसे क्योंकि अंतिम दिन का ब्राइड अपना पिता का व्यवहार में है, वैस एंड टाइम ब्राइड विल बी इन हर फादर्स बिजनेस, वैस वो फादर का बिजनेस क्या है, टोकन लेना, नया जन्म पाना, वैस रैप्चर में जाना, ये सब ब्राइड का बिजनेस है। कैन यू से आमेन? वैस आई आप लोग सब, हाउ मेनी एंजॉय दिस मैसेज, कितना लोग ने मैसेज को पसंद किया, प्रभु आप लोग आशीष करे, आप लोग को शानदार बात मालूम हो गया, ये विलियम ब्रैनम का मैसेज है, ये मेरा हाथ में है, सब लोग देखो मैं इसी से बात किया, अगर ये बात गलत है, चैलेंज मैसेज है, अगर मेरा बात सही नहीं है, ब्रैनम सही नहीं है, अगर ब्रैनम सही नहीं है तो पॉलस सही नहीं है, पॉलस सही नहीं है, प्रभु यीशु में सही नहीं है, खाली आप ही सही है, मगर मैं आज कहना चाहता हूं, आप गलत है, हाँ प्रभु सही है, पॉलस सही है, ब्रैनम सही है, आज ब्राइड भी सही है, वो यस। परमेश्वर का नाम को धन्यवाद। आइए हम लोग प्रार्थना करेंगे। परमेश्वर इस समय के लिए आपको धन्यवाद है, शानदार रूप से आपने इस मैसेज को प्रचार करने को दे दिया, प्रभु ये मैसेज यूट्यूब में जाने वाला है, ओ प्रभु आशीष देना, सभी लोगों को इस आशीष पहुंचने दो प्रभु, मेरा प्रार्थना है, कोई भी इसको सुनेगा ऐसे दीमस को छोड़ के आने दे, ऐसे दीमस को छोड़ के आपका वचन के पास आने दे प्रभु, आपका वचन को पकड़ते हुए रहने दे प्रभु, ये मेरा प्रार्थना है, सबको आप आशीष दे, छोटी सी दुआ यीशु मसीह के नाम से सुन और कबूल कर, आमीन।